institution. Right? So, what is social institution? For the understanding of social institution, at first you try to understand. It is a functional concept. Functional concept. Means, through social institution, society fulfill their basic need. Institution fulfill basic need of society. Right? As for example, marriage. Marriage is a social institution. Family. Kinship is a social institution. Religion kya hai? Religion belief pattern hai. Wo institution nahi hai? Nahi. Institution kya hai jo kuch karwa hai? Usse bhi temple is a religious institution. Religion is a belief. That is not a institution. We have religious institution like temple, church, gurudwara. Institution. Rules and regulations. Very simple. You can understand. It is a standard. A standard mode of behavior or rules or regulations. A standard mode of behavior. Jaise sir, educational institutions. Haan, to educational institution. That institution provide education. That does function for providing education. Marriage is basically, marriage is a social institution, right? And it is informal institution also, informal. There are mainly two types of institution, that is informal and formal. So marriage, family, kinship is informal social institution, and educational institution. This is formal social institution. Means it has formal rule and regulation. Political institution like parliament, it has also formal rules and regulation. But in anthropology, basically we are going to study about informal social institution. But try to understand here, family is a group also, and it is also institution. So when you are going to study or write answer about family, is family social institution, so you have to write answer on the function of family, right? But if there is a question, family is a social group, discuss.
then you have to write about the structure of family. Right? Kinship is also social group and social institution. So when we write answer on kinship is an important institution of human society, then we have to write answer on the role or function of kinship in human society. Sir, ye kinship sa institution kaise? We will discuss that in topic kinship. It is an institution because kinship does important function in society. And it is a very strong institution. Always remember that kinship is very strong institution in human society and basically in primitive or simple society or ruler society. The village pura based on the kinship earlier. Yeah. Even still today kinship is very strong social institution because in your life who take decision about your marriage? Parents. Your parents. And those who also associated with parents. You through kinship relationship. Basically kinship is a large social group than family. So in kinship you can include maternal or paternal relatives. So kinship is not a caste. So when your maternal uncle. Sir, extended family you can say that. No. Try to understand, in kinship we include both side relatives. Right? Relatives which bond together on the basis of birth relationship and relatives which bond together on the basis of marriage relationship, both are included in kinship. In kinship, we included both. Some individual bond with us on the basis of birth relationship, blood relationship. Right? And some individual bond with us on the basis of marriage relationship. As for example, you have relationship with your maternal uncle. Right? So maternal uncle is not a member of your family. But maternal uncle is the member of your kinship. Extended family is also. And no. He is not a member of extended family. We discussed that thing on topic family. Maternal uncle is the member of kinship. He is a relative. Right? Member who belongs from your lineage, khandan, they are the member of extended family. So sir, ye bhi to khandan ka hi hua. Nahin, he is not a our member of lineage. To kaise nahi hua sir? Lineage mother ka brother ho gaya to sir wo to. Nahin, khandan ka concept alag hai. To khandan matlab father side se jo ho raha hai wo khandan ho raha. खानदान जिसको हम लोग वंश कहते हैं हिंदी में लिनियस राइट सो डिटरमिनेशन ऑफ लिनियस ऑन द बेसिस ऑफ ब्लड रिलेशन नॉट ऑन द बेसिस ऑफ मैरिज रिलेशन ब्लड रिलेशन नहीं होगा फादर ब्रदर भी नहीं होगा फादर ब्रदर तो होंगे अंकल तो होंगे मदर का खून थोड़ी नहीं होता That determined on the basis of social rule. You are thinking in general, right? But try to understand here we are going to study kinship and in that we study about consanguinity, right? And affinity, right? So member who bond with another member on the basis of blood relation, that included in consanguinity, and on the basis of that there is formation of lineage, clan, fratry, moiety that we study in kinship topic. And here only marriage relatives
are included. And in Kinsey, both are included. So which person is the member of lineage or khandan, that not only decided by blood relation, that decided by social rule. In patriarchal society, most of patriarchal society. For example, in Kerala and North East, it will be dependent. Try to understand. Most of patriarchal society, maternal uncle is not a member of lineage or khandan. Right? And most of matriarchal society, father is not a member of lineage of their children. Even father is not lineage? No, not member. Matriarchal. Matrilineal society. Matrilineal. As for example, in a Nair of Kerala, right? So, only blood relatives are included in lineage or khandan. So, in Nair of Kerala, only mother, daughter, brother, and children of sister are the member of lineage. Right? So, that basically vary from society to society, but here you can understand that thing in this way. So now you come to the point about social institution. So this is social institution, but try to understand about the characteristics of social institution on the basis of that discussion. Right? So first important characteristics is institution is a functional concept. This is functional concept because institution does important function for the fulfillment of the need of society. Right? Second, each institution has their own rules and regulation. Rules and regulation that may be written or non-written. Written will be also. Means when we are talking about formal institution, their rules and regulation are written. Sir, marriage may be the Hindu marriage act over and that is also available, but in generally we are going to study in formal institution traditional marriage pattern. But it may be written and non-written form. Right? Primitive may come over. Third important thing is that it is non-material, non-materialistic. Intangible. Yeah. Intangible or abstract. Next, it has no membership. It has no membership. Next. No membership. Huh. Membership. We are not a member of institution, we are the member of society. Okay. We are not a member of marriage. We are the member of family. Yes. Family member and institution. Institution is a pen type of person. Institution means rule. We are not a member of any rule or regulation. Family as a group, as a group ke member. Family as a group, agar hum samajh rahe hain, tab member hain. Agar family as a institution hum pad rahe hain, to hum uske member nahi hain. Ye hamesha dhyan mein rakhna. Member to structure ke rahenge na. Haan. Function ke member kaise honge? Right? So it has no membership. Next.
generally social institution evolve in the course of evolutionary perspective. Means when marriage evolve in our society, we have not exact idea. That is the product of the course of social evolution. Means social institution not formed at a time, that evolve gradually, basically for informal institution. And we are going to study mainly informal institution. You are not going to study formal institution because anthropologists mainly interested to study about informal institution, right? Next, social institution provide a standard mode of behavior. If any member of society does not do their behavior according to social institution, then social institution punish them. Provide a standard mode of behavior. Yeah. You have to do a standard mode of behavior. Means here we study marriage, right? So marriage permit sexual relationship between husband and wife, right? So both have cooperate with each other in sexual intercourse. This is the standard behavior. And any of them cannot make sexual relationship with another. If any of them does these types of behavior in those society, which society permit monogamy as a standard mode of marriage, then that person give punishment. So punish कौन करेगा? Punishment तो व्यक्ति ही करेगा, society का जो member है वो करेगा, but वो करेगा according to social institution, rule and regulation of social institution, right? Rule and regulation of social institution. तो सर कहाँ punish होता है? एकदम punishment होता है. एकदम पनिशमेंट होता है. लीव इन रिलेशनशिप, लीव इन रिलेशनशिप इज न्यू ट्रेंड. बेसिकली वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट सोशल इंस्टीट्यूशन. सो देर आर मेनी केस इन विच सोसाइटी एंड देयर मेंबर गिव पनिशमेंट टू पार्टिकुलर इंडिविजुअल हु वायलेट अबाउट द रूल्स ऑफ मैरिज. राइट, खाप पंचायत भी है, या विलेज सोसाइटी में आप चले जाइए, आपको आपको मिलेगा. अर्बन सोसाइटी में भी मिलेगा. अर्बन सोसाइटी में भी है. देखो, वी आर इन दिल्ली, सो देर इज सम पोस्ट मॉडर्न आइडियाज इन आवर सोसाइटी. सो इन पोस्ट मॉडर्निज्म वी बिलीव दैट ईच इंडिविजुअल हैज देयर ओन राइट टू टेक डिसीजन अबाउट देयर सेक्सुअल रिलेशनशिप. Right? Right? So in this condition, when husband and wife or married person, any of them take decision to make sexual relationship with another member which not bond with them on the basis of marriage, they make sexual relationship, they are doing these types of behavior. But how many people are doing these types of behavior in our society? How many people? Depend on society, sir. Even in postmodern society, I am talking about the people who live in Delhi, like metropolitan city. How many people make extramarital relationship? Their number is very limited. Most of people follow their social rule and regulation
because that's also rule and regulation is very a strong rule and regulation. Always remember that. You see, generally people violate about law and constitution, which is made by a state, but generally people does not violate social rule and regulation, because there is informal mechanism to give hard punishment to that person, and therefore our society regulated through our social institution. This is the fact. Sir, yahi case hota hai, matlab this can be situated that if some person who is studying in Bangalore or something and he married someone from different caste, so his whole family is ostracized from his native village or something. तो सोशल एक्सक्लूजन इज ऑल्सो ए एन इम्पॉर्टेंट मैकेनिज्म फॉर सोशल पनिशमेंट टू दैट इंडिविजुअल हु डज नॉट फॉलो सोशल रूल एंड रेगुलेशन ऑफ सोसाइटी. गवर्नमेंट तो कुछ करेगी नहीं, क्योंकि देखो गवर्नमेंट तो ऑलरेडी ये डिसीजन सुप्रीम कोर्ट दे रही है कि कोई व्यक्ति जो है उसके पास अपना लिबर्टी है कि वो डिसीजन ले सकता है कि हम किसके साथ रहें किसके साथ नहीं रहें, अगर वो एडल्ट है तो. सोसाइटी इवॉल्विंग राइट, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि सोसाइटी में जो सोशल इंस्टीट्यूशन है इसके फंक्शन अभी भी स्ट्रॉन्ग हैं, एंड देयरफॉर वायलेशन ऑफ सोशल रूल इज नॉट ए यूनिवर्सल फिनोमेना इन आवर सोसाइटी, दैट इज रेयर फिनोमेना. Only 2-5% people violate that rule and regulation, right? Generally not violate more and more people about the rule and regulation, right? Because society survived through that. आप ये बात देखो कि एक से एक उदंड आदमी भी शादी हो जाता है तो ठीक हो जाता है, ठीक है? तो उसका कारण क्या है? शादी के बाद बच्चे होते हैं, और जब बच्चे होते हैं तो हर माँ बाप को ये लगता है कि बच्चे ऐसा नहीं सोचे कि हम अपने बिहेवियर के प्रति रिस्पॉन्सिबल नहीं थे. बच्चे ये नहीं सोचे कि हम अनसोशल प्राणी के रूप में थे. तो आप ये सोचते हो कि पेरेंट कंट्रोल करता है बच्चों के बिहेवियर को, बच्चे भी कंट्रोल करते हैं. जब बच्चे हो जाएंगे तो वो आपके बिहेवियर को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करते हैं. और इसलिए इंडियन सोसाइटी में तो एक सीधा है कि अनमैरिड जो पर्सन है उसको अनसोशल टाइप से ट्रीट किया जाता है. ऐसा इसलिए है कि जो इंडियन ट्रेडिशन है, जब आप वैदिक कल्चर वगैरह पढ़ेंगे जो कि फाउंडेशन तैयार करता है, तो फाउंडेशन जो तैयार करता है उसमें आप देखो वैदिक कल्चर में कि जो आश्रम व्यवस्था है, उस आश्रम व्यवस्था में गृहस्थ जो आश्रम है उसको सबसे इम्पॉर्टेंट स्थान दिया गया है. 25 वर्ष राइट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट फेज ऑफ द लाइफ इज गृहस्थ आश्रम. एंड व्हाट इज दिस? इन गृहस्थ आश्रम एन इंडिविजुअल अचीव सेक्स यानी काम, थ्री पुरुषार्थ. देर आर फोर पुरुषार्थ इन इंडियन ट्रेडिशन: धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष. इन गृहस्थ आश्रम एंड इंडिविजुअल अचीव थ्री इंपॉर्टेंट पुरुषार्थ: धर्म, अर्थ एंड काम. तो कंसेप्ट इज दैट इट इज ड्यूटी टू एन इंडिविजुअल टू रिप्रोड्यूस देयर चाइल्ड. इंडिविजुअल का ड्यूटी है, अगर वैसा नहीं करता तो मोक्ष नहीं मिलेगा उसे. ये कंसेप्ट है. और इसलिए ज़्यादातर जगहों पर देखो, कभी पहले की सोसाइटी में ये चीज़ नहीं था, फर्टिलिटी कंट्रोल करने का कंसेप्ट नहीं था. पहले फर्टिलिटी कंट्रोल करने का कंसेप्ट ही नहीं था, पॉपुलेशन ही नहीं बढ़ रही थी. अच्छा, पॉपुलेशन बहुत कम था. ये सब तो मॉडर्न फिनोमेना है ना, इट इज ए मॉडर्न फिनोमेना. सो इट इज ए सोशल इंस्टीट्यूशन. सोशल इंस्टीट्यूशन क्या, अभी सोसाइटी में भी क्वेश्चन आ सकता है
कि सोशल इंस्टीट्यूशन जो है डेजोडिएटिंग ट्रेंड चल रहा है अभी इंडिया में, तो कहा जा सकता है कि सोशल इंस्टीट्यूशन अभी डेजोडिएट कर रहा है? नहीं तो ये इट इज़ ए नॉट ए सब्जेक्ट मैटर ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, इट इज़ ए सब्जेक्ट मैटर ऑफ सोशियोलॉजी, सोसाइटी, राइट? वेन यू आर गोइंग टू ए स्टडी सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी, इवन इन जी एस पेपर दैट क्वेश्चन मे बी आस्क, बट हियर वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड अबाउट द कंसेप्ट ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन, एंड इन दिस कंसेप्ट वी अंडरस्टैंड दैट थिंग इन दिस वे, दिस इज सोशल इंस्टीट्यूशन, राइट? दिस इज द सोशल इंस्टीट्यूशन एंड थ्रू दैट यू कैन अंडरस्टैंड सोशल इंस्टीट्यूशन, है ना? इसमें जो भी है कंसेप्ट है, दिस इज द कंसेप्ट एंड वी यूटिलाइज दैट कंसेप्ट फॉर द अंडरस्टैंडिंग ऑफ सोशियो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी. इफ एनीबडी कंफ्यूज अबाउट दैट कंसेप्ट, दे कांट अंडरस्टैंड सोशियो कल्चर एंथ्रोपोलॉजी इन द राइट वे, राइट? सो फॉर द अंडरस्टैंडिंग ऑफ सोशियो कल्चर एंथ्रोपोलॉजी, या मैं कह रहा हूँ सोशल इंस्टीट्यूशन एक ग्रेजुअल प्रोसेस में इवॉल्व हुआ है, तो अभी भी सर इवॉल्व हो रहा है क्या? हाँ, अभी भी इवॉल्व हो रहा है. जैसे अभी भी आप मैरिज के जो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म, डिफरेंट डिफरेंट रूल्स एंड रेगुलेशन जो डेवलप हो रहे हैं, तो अब ये अभी भी इवोल्यूशन के ट्रेंड में है. पहले क्या था सर, बैकग्राउंड? अब पहले क्या था कि हमें कोई ये पता नहीं है कि कब पहली बार मैरिज आया ह्यूमन सोसाइटी में. इवोल्यूशनरी का मतलब ये होता है कि इवोल्यूशनरी प्रोसेस का प्रोडक्ट है. इसका मतलब है कि वी हैव नो क्लियर कट एविडेंस व्हेन देयर वाज इवोल्यूशन ऑफ मैरिज फैमिली किनशिप. राइट? हमारे पास इसका कोई आइडिया नहीं है, और ज़्यादातर सोशल इंस्टीट्यूशन इवोल्यूशनरी प्रोसेस के प्रोडक्ट होते हैं. ये इवोल्यूशनरी प्रोसेस के प्रोडक्ट हैं, इट इज़ द प्रोडक्ट हाँ, या इनफॉर्मल. हियर वी आर टॉकिंग अबाउट इनफॉर्मल सोशल इंस्टीट्यूशन, राइट? देर आर मेनी फॉर्मल इंस्टीट्यूशन फॉर्म इन मॉडर्न सोसाइटी डे टू डे, यू कैन से. जैसे आपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन आप कह रहे हैं, आप हेल्थ के इंस्टीट्यूशन आप बना रहे हैं, तो ये सब इंस्टीट्यूशन आप बना रहे हैं. और इनफॉर्मल सर? इनफॉर्मल तो एज इट इज कंटिन्यूटी में है. और भी कुछ बन रहा है नया informal? और नया उसमें कोई खास इनफॉर्मल का मतलब जो अपने रूप में आए. हाँ. तो अपने रूप में कुछ नया आपको नहीं दिखाई दे रहा? अपने रूप में कुछ नया तो आ नहीं रहा है, जो चल रहा है वो चल रहा है. हाँ, तो इसीलिए तो इसका इम्पोर्टेंस है कि वाई वी फॉलो दैट रूल एंड रेगुलेशन. बिकॉज सोसाइटी सर्वाइव थ्रू दैट रूल एंड रेगुलेशन. नहीं, आपने दिया ना, आपने पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन बनाया, राइट? वी हैव मेड फॉर्मल इंस्टीट्यूशन एंड पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन लाइक ए स्टेट, राइट? सो बिफोर ए स्टेट and post-state, in the era of state, you are not capable to control social relationship which controlled by informal social institution. जैसे आपने मैरिज का ट्रेडिशनल रूल था और अब मॉडर्न आपने रूल बना दिया, है ना? तो आपने केवल रूल बनाया, पीपुल अभी उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं, है ना? कर सकते हैं, बट हिंदू मैरिज एक्ट आपने बनाया है ना, 1955-56 में आपने बनाया, लेकिन कितने लोग उसको फॉलो कर रहे हैं? राइट? क्यों नहीं कर रहा? नहीं पता, प्रोविजन सुटेबल नहीं हो. एक प्रोविजन सुटेबल है. मेन थिंग इज दैट सोसाइटी रेगुलेटेड थ्रू इनफॉर्मल सोशल इंस्टीट्यूशन. अब इन न्यू फेनोमेना बिहार गवर्नमेंट ने लड़कियों को संपत्ति में पूरी अधिकार दे दिया, है ना? कि अगर लड़कियां हैं, पिता की डेथ हो गई है, तो उसका भाई संपत्ति बेच नहीं सकता है बिना अनुमति के. लेकिन ये भी लागू होना बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो सोसाइटी है
सोशल रूल एंड रेगुलेशन से, सोशल इंस्टीट्यूशन से रेगुलेट हो रहा, इनफॉर्मल इंस्टीट्यूशन से रेगुलेट हो रहा, तो लड़कियां डिमांड ही नहीं करेगी। क्यों? बिकॉज इफ दैट गर्ल सफर एनी प्रॉब्लम इन द हाउस ऑफ देयर हस्बैंड, देन सी गेट सपोर्ट फ्रॉम देयर ब्रदर। तो जो सोशल इंस्टीट्यूशन बना है उसकी जब आप अध्ययन करेंगे, तो अध्ययन करेंगे तो आपको मतलब लगने लगेगा कि वो जो जिसने बनाया, जिसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, वो कितना सोच के बनाया है इसको, कोई तो बनाया होगा, या जो इवोल्यूशनरी प्रोसेस में बनते चला गया, कई चीज़ें बनते चला जाता है। हाँ, वो ठोक पीट के सर अपना गड़बड़ सही सर, है ना, जैसे कई चीज़ बनते चला जाता है, तो बनते चला गया तो वो राइट डायरेक्शन में ही रहा, वो राइट डायरेक्शन में ही रहा, तब तो हम आज फॉलो करते हैं। लीगल लॉ तो पास हो ही रहे हैं, अब आप ये लीगल जो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल है उससे ज्यादा प्रभावशाली है। सर प्रभावशाली क्यों हो गया? क्योंकि अच्छा सोसाइटी लड़की को इस तरह से दबा दिया जाएगा? नहीं, दबा नहीं दिया जाएगा। देखो प्रभावशाली ये है कि सोसाइटी बेसिकली रेगुलेटेड थ्रू दैट एग्जिस्ट आवर सोसाइटी। जैसे अगर मान लो कि आप कह रहे हो कि इक्वलिटी बिफोर लॉ है ना, इंडिया में इक्वलिटी बिफोर लॉ हमने कॉन्स्टिट्यूशन से दे दिया, उसके लिए लॉ भी बना दिया है ना। अब फैमिली में आप इक्वलिटी बिफोर लॉ मांगने लगी है तो फैमिली तो उसी दिन ब्रेक कर जाएगा, फैमिली रहेगा। अगर कोई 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 बच्चा अगर कहे अपने फादर को कि मुझे भी इक्वलिटी बिफोर लॉ है, आप हमें डांट नहीं सकते, राइट? और हम समझदार हैं, हम एडल्ट हैं, हम समझदार हैं, आप हमें नहीं बोल सकते हैं कुछ, तो वहाँ फैमिली नामक इंस्टीट्यूशन खत्म हो जाएगी। और फैमिली नामक इंस्टीट्यूशन खत्म हो जाएगी तो हम वापस फिर वही सेवेजरी में चले जाएंगे। एकदम सेवेजरी में आप चले जाएंगे। वहाँ भी फैमिली है, ऐसा नहीं है। आप जो दूर से, जो 18 साल के बाद बच्चा सुनता नहीं तो अलग, देखिए आप दूर से देख रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया का सर एक लड़का मिला, उससे बात किया था मैंने, तो वो बोल रहा था कि इवन इफ आई एम टेकिंग सम मनी फ्रॉम माय फादर, तो वो मेरा मेरे को डेट दे रहा है 18 साल के बाद, फिर मेरे को पे करना। देखो ये चीज अलग है, बट क्या वहाँ माँ बाप अपने बच्चे को नहीं पाल रहे हैं, राइट? क्या हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के साथ नहीं जीवन व्यतीत कर रहे हैं? कर रहे हैं। जो आपको 5-10% कहानी किस्सा आता है सुनने को, उससे आप उसके पूरे चीज़ को नहीं बनाइए, अदरवाइज वो पूरा सोसाइटी ब्रेक कर जाएगा। जिस सोसाइटी में, एक घर में अगर लोगों के बीच आपसी रिलेशनशिप ठीक नहीं रहेंगे, वो नेशन कैसे डेवलप हो सकता है? इतना क्योंकि नेशन इज द प्रोडक्ट ऑफ द एसोसिएशन ऑफ फैमिली। तो अगर आपको नेशन को ठीक करना है तो आपको घर ठीक करना चाहिए, फैमिली ठीक करना चाहिए, और ये बेसिक चीज अभी भी स्ट्रांग है, मैं कह रहा हूँ। जैसे लोग कहते हैं ना कि आजकल लोग बुजुर्गों की देखभाल नहीं करते हैं, ये फिनोमेना आ रहा है, बुजुर्ग को साइड कर देते हैं, ये है फिनोमेना, इट इज ए ट्रूथ, बट कितने परसेंट में है? आप किसी हॉस्पिटल में जाइए, सर्वे कीजिए, हॉस्पिटल में मैं बोल रहा हूँ, और हॉस्पिटल में जाइए और आप देखिए लोगों के बिहेवियर को। मरने वाला व्यक्ति है, बुजुर्ग आदमी, 80 बरस का आदमी हॉस्पिटल में भर्ती है, और उसके बाल बच्चे पोता पोती सब उसकी देखभाल भी कर रहे हैं, ऐसा भी फिनोमेना आपको ज़्यादातर देखने को मिल रहा है। तो आप देखो, आपको आपको वो नज़र नहीं आ रहा। देखो बेसिक थिंग कि आप 5% किसी ने अपने माँ बाप को निकाल दिया घर से, या वो न्यूज चैनल में आ गया, ये चीज़ें आ गया, तो ये दिखाई दे रहा। बट आप हॉस्पिटल जाइए, आप सबसे बेस्ट जो मतलब स्टडी का, जो मतलब इस चीज़ के स्टडी का सबसे बेस्ट अगर जगह है, तो आप हॉस्पिटल जाके लोगों के बिहेवियर को देखिए कि किसी का ग्रैंडफादर 70-75 वर्ष के हैं, 80 वर्ष के हैं, वो बंदा जान रहा कि अब डेथ करने वाले भी हैं। कई बार डॉक्टर बोल देता है कि अब ज़्यादा
तो ठीक है, समय नहीं है, कम से कम जितना दिन इनका है उतना दिन आराम से गुजरे, है ना। अगर उसके पास पैसा है तो इसकी चिंता नहीं करता कि हम पैसा लगा रहे हैं, है ना। तो क्यों करता है? बिकॉज उसका बेटा भी बेटी देख रहा वहाँ कि अपने फादर को मेरे फादर ने इस तरह से ट्रीट किया है, और उसको उसका बेटा बेटी फॉलो करता है। ये कॉन्स्टिट्यूशन से ये नहीं आएगी, ये लॉ से नहीं आएगी, राइट। क्योंकि लॉ को तो सब लोग ब्रेक कर रहा है। देखो अभी सबरीमला में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, अब वो डिसीजन इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, राइट। तो जो अनुकूल डिसीजन है तो सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम है, जो प्रतिकूल डिसीजन है तो सुप्रीम कोर्ट कुछ नहीं है। बट सोशल लॉ ज्यादातर लोग फॉलो करते हैं, दिस इज थिंग, ये सोसाइटी में रहना है। और इसलिए ज्यादातर देखो, तो अगर ये ब्रेक होगा पूरी तरह से चरमरा जाएगा तो पूरी सोसाइटी ही चरमरा जाएगी। नेशन चलेगा, बट नेशन के जो सिटीजन होंगे नेशन के प्रति कम लॉयल रहेंगे। अगर आप फैमिली के प्रति लॉयल नहीं हो तो क्या गारंटी है कि आप नेशन के प्रति लॉयल रहोगे? नहीं, हर कोई लॉयल रहता है। अब कोई गलत संगत में पड़ गया उसको समझ में ही नहीं है कि हम अपने लिए क्या कर रहे हैं। सो दिस इज सोशल इंस्टीट्यूशन।